नमस्कार, तुसी वेख रहे हो एवन पंजाबी टीवी ते मैं हां तुहाडे नाल अनीता शर्मा। सब तो पहला नजर मारदे हां अज दियां सुर्खियां ते। समूह आड़तिया वालों कैप्टन सरकार विरुद्ध किया गया रोस प्रदर्शन। दो लड़कियां नूं मौत दे घाट उतार देने वाले हत्यारे नूं पुलिस द्वारा किया गया काबू। पटियाला विखे प्रोफेसर प्रेम सिंह चंदूमाजरा वालों की गई है प्रेस कॉन्फ्रेंस। पटियाला विखे डीएसपी सिटी योगेश शर्मा खुद कट रहे ने बिना मास्क घूम रहे लोगों के चलान। संगरूर दे दिड़बा विखे रिहायशी मकान नू लगी भयानक अग। बागा पुराना रैली विखे पहुंचन के दिल्ली दे सीएम अरविंद केजरीवाल। खबर लेनिया फरीदकोट तो। पंजाब सरकार वालों आड़तियां ते मजदूरां नू मजदूरी ते लोडिंग दी अदायगी ना करन ते धरना लगा के प्रदर्शन किया गया। यह रोस प्रदर्शन लगातार दो दिनों तक किया जाएगा अते हड़ताल भी की जाएगी। इस बारे होर की गलबात हुई है, आओ सुनते हैं। और मेरे जिन्हें भी अज आड़ती भरा मजदूर भरा ते मनीम भाईचारा असी इकट्ठे होके अज एक मार्केट कमेटी दफ्तर के बाहर एक धरना दे दो दिन लई धरना दे रहे हैं। साढ़े इस धरने के साड़िया कुछ मंगा है सरकार के प्रति। पहली मंग तो साड़ी ये है कि 131 करोड़ रुपया साडा सरकार ने दो साल तो करीब रोकया होया जो कि साड़ी दामी मजदूरी तो लोडिंग बनती आड़ती भरावान की वह देन नहीं जा रही सरकार। असी काफ़ी बारी अपील कर चुके हैं, पंजाब प्रधान जी ने भी कर चुके हैं, उन्होंने भी गांह अपील कीतिया पर अजे तक कोई सरकार वालों सुनवाई नहीं हो रही। खबर लेने मोगा तो। बीते दिन दो लड़कियां दी एक व्यक्ति द्वारा गोली मार के हत्या कर देने का मामला सामने आया सी। इस घटना की सूचना मिलदिया ही पुलिस हरकत विच आई अते 24 घंटिया के अंदर ही उस दोषी नूं काबू कर लिया गया। पुलिस द्वारा मामला दर्ज कर अगली कार्रवाई भी शुरू कर दी गई है। इस बारे होर की गलबात हुई है, आओ सुनते हैं। यह जिहड़ा अक्यूज्ड आ जी ये गुरवीर सिंह आ, शेखा पिंड आ सपालसर थाने च जिला मोगा च, उत्थों दा रहण वाला ते दो लड़कियां अमनदीप ते कोमलप्रीत, ਇਹ ਵੀ ਦੋਵੇਂ ਸਕੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਨੇ, ਵੀ ਉਹ ਸੇਮ ਪਿੰਡ ਦੀਆਂ ਰਹਿਣ ਵਾਲੀਆਂ ਨੇ। ਅਤੇ ਐਗਜ਼ਾਮ ਦੇਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਦੋਂ ਇਹ ਵਾਪਸ ਜਾ ਰਹੀਆਂ ਸੀਗੀਆਂ ਅਤੇ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਮੁੰਡਾ ਹੈਗਾ ਵਾ ਗੁਰਵੀਰ ਸਿੰਘ, ਇਹਨੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜ਼ਬਰਦਸਤੀ ਆਪਣੀ ਗੱਡੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਿੱਟ ਲਿਆ ਅਤੇ ਗੱਡੀ ਨੂੰ ਤੇਜ਼ ਰਫ਼ਤਾਰ ਦੇ ਨਾਲ ਭਜਾ ਕੇ ਅਤੇ ਬਾਘੇ ਪੁਰਾਣੇ ਤੋਂ ਹੁੰਦਾ ਹੋਇਆ ਨਿਹਾਲ ਸਿੰਘ ਵਾਲਾ ਸਾਈਡ ਮਾਣੂ ਕੇ ਪਿੰਡ ਪਹੁੰਚ ਗਿਆ। ਰਸਤੇ 'ਚ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਤਾਖੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਤਕਰਾਰਬਾਜ਼ੀ ਹੁੰਦੀ ਰਹੀ ਔਰ ਇਹ ਕਈ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਇਹ ਜ਼ਬਰਦਸਤੀਆਂ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦਾ ਰਿਹਾ ਅਤੇ ਜਦੋਂ ਉੱਥੇ ਮਾਨੂ ਕੇ ਪਿੰਡ ਪਹੁੰਚਿਆ ਤਾਂ ਕੁੜੀਆਂ ਨੇ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜਦੋਂ ਵਿਰੋਧ ਕੀਤਾ ਅਤੇ ਇਹਨੂੰ ਗੱਡੀ ਇਹਨੇ ਥੋੜ੍ਹੀ ਸਲੋਅ ਹੋਈ ਅਤੇ ਇੱਕ ਕੁੜੀ ਵਿੱਚੋਂ ਉਤਰ ਗਈ, ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਇੱਕ ਭੈਣ ਵਿੱਚੋਂ ਉਤਰਨ 'ਚ ਕਾਮਯਾਬ ਹੋ ਗਈ। ਇਹਨੇ ਤਹਿਸ਼ 'ਚ ਆ ਕੇ ਦੋਵਾਂ ਦੇ ਗੋਲੀਆਂ ਮਾਰੀਆਂ, ਇਹਦੇ ਕੋਲ ਰਿਵਾਲਵਰ 'ਚ 5 ਰਾਊਂਡ ਸੀਗੇ, 5 ਦੇ 5 ਹੀ ਇਹਨੇ ਫਾਇਰ ਕਰਤੇ। ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਅਸੀਂ ਮੁਕੱਦਮਾ ਜਿਹੜਾ ਕਤਲ ਦਾ ਮੁਕੱਦਮਾ ਅਤੇ ਨਜਾਇਜ਼ ਵੈਪਨ 2554 ਆਮ ਸੈਕਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਇੱਥੇ ਮੁਕੱਦਮਾ ਦਰਜ ਕੀਤਾ। ਖਬਰ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਪਟਿਆਲਾ ਤੋਂ। ਪਟਿਆਲਾ ਵਿਖੇ ਪ੍ਰੋਫੈਸਰ ਪ੍ਰੇਮ ਸਿੰਘ ਚੰਦੂਮਾਜਰਾ ਵੱਲੋਂ ਪ੍ਰੈਸ ਕਾਨਫਰੰਸ ਕੀਤੀ ਗਈ। ਇਸ ਮੌਕੇ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦਿਆਂ ਉਹਨਾਂ ਆਖਿਆ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਪਿਛਲੇ 4 ਸਾਲਾਂ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਵਿਕਾਸ ਕਾਰਜ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਉਹਨਾਂ ਆਖਿਆ ਕਿ ਕੋਰੋਨਾ ਮਹਾਂਮਾਰੀ ਜੋ ਕਿ ਦੁਬਾਰਾ ਫੈਲਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਦੇ ਬਾਰੇ ਵੀ ਸਰਕਾਰ ਬਿਲਕੁਲ ਚਿੰਤਿਤ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆ ਰਹੀ। ਇਸ ਬਾਰੇ ਹੋਰ ਕੀ ਗੱਲਬਾਤ ਹੋਈ ਹੈ, ਆਓ ਸੁਣਦੇ ਹਾਂ। ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਇਹੀ ਲੱਗਦਾ ਵੀ ਕੇਂਦਰ ਅਤੇ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਰਲੇ ਹੋਏ ਲੱਗਦੇ ਨੇ। ਔਰ ਮੈਂ ਇਹ ਵੀ ਕਹਿਣਾ ਅੱਜ ਮੀਡੀਆ ਰਾਹੀਂ, ਜੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਇਹਨਾਂ 5-7 ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਯਤਨ ਨਾ ਕੀਤੇ, ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਸੰਜੀਦਗੀ ਨਾ ਦਿਖਾਈ, ਤਾਂ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਡੈਲੀਗੇਸ਼ਨ ਲੈ ਕੇ ਲਾਜ਼ਮੀ ਤੌਰ 'ਤੇ ਭਾਰਤ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਫੂਡ ਸਪਲਾਈ ਮੰਤਰੀ ਪਿਊਸ਼ ਗੋਇਲ ਨੂੰ ਮਿਲੇਗਾ ਔਰ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਦੇ ਅਨਾਜ ਦੀ ਮੰਡੀਆਂ ਵਿੱਚ ਲੁੱਟ ਨਹੀਂ ਹੋਣ ਦੇਗਾ ਔਰ ਕਿਸਾਨ ਅਤੇ ਆੜ੍ਹਤੀਆਂ ਦੇ ਰਿਸ਼ਤਿਆਂ ਵਿੱਚ ਤਰੇੜਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨਹੀਂ ਪੈਣ ਦੇਗਾ। ਔਰ ਬੜੀ ਵੱਡੀ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਠੇਕੇਦਾਰ ਜਿਹੜੇ ਮਤਲਬ ਕਿਸਾਨ ਠੇਕੇ 'ਤੇ ਜ਼ਮੀਨਾਂ ਦੀ ਵਾਹੀ ਕਰਦੇ ਨੇ ਛੋਟੇ ਕਿਸਾਨ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਆਰਥਿਕ ਤੌਰ 'ਤੇ ਕਮਜ਼ੋਰ ਨਹੀਂ ਹੋਣ ਦੇਵਾਂਗੇ। ਦੇਖੋ ਮੈਂ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਨਹੀਂ ਕਈ ਵਾਰ ਕਿਹਾ ਵੀ ਜਿੰਨੇ ਵਾਅਦੇ ਕੀਤੇ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਜਿਹੜੇ ਮੋਟੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਸੀ ਉਹ ਮਤਲਬ ਵਾਅਦੇ ਪੂਰੇ ਕਰਨ ਦੀ ਥਾਂ ਵਾਅਦੇ ਦੇ ਉਲਟ ਚਲੇ ਨੇ। ਘਰ ਘਰ ਨੌਕਰੀ ਦੇਣ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਸੀ, ਘਰ ਘਰ ਵਿਹਲੇ ਕਰਤੇ ਲੋਕ, ਨੌਕਰੀ ਘਰ ਘਰ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤੀ ਬਲਕਿ ਘਰ ਘਰ ਵਿਹਲੇ ਕਰਤੇ। ਖਬਰ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਪਟਿਆਲਾ ਤੋਂ। ਡੀਐਸਪੀ ਸਿਟੀ ਯੋਗੇਸ਼ ਸ਼ਰਮਾ ਦੁਆਰਾ 22 ਨੰਬਰ ਪੁਲ ਤੇ ਨਾਕਾਬੰਦੀ ਕਰ ਬਿਨਾਂ ਮਾਸਕ ਘੁੰਮ ਰਹੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਚਲਾਨ ਕੱਟੇ ਗਏ। ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਲੋਕਾਂ ਕੋਲ ਮਾਸਕ ਨਹੀਂ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਾਸਕ ਵੰਡੇ ਗਏ ਅਤੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਨਾਈਟ ਕਰਫਿਊ ਬਾਰੇ ਵੀ ਜਾਗਰੂਕ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਇਸ ਬਾਰੇ ਹੋਰ ਕੀ ਗੱਲਬਾਤ ਹੋਈ ਹੈ, ਆਓ ਸੁਣਦੇ ਹਾਂ। ਵਿਦਆਊਟ ਮਾਸਕ ਦੇ ਰਿਲੇਟਡ ਅਸੀਂ ਕਾਫੀ ਟਾਈਮ ਤੋਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਅਵੇਅਰ ਵੀ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ
डिस्ट्रीब्यूशन भी हो रही हैगी मास्क की जिहड़े वायोलेशन इंटेंशनली कर रहे हैं उन्होंने अगेंस्ट लीगल एक्शन भी लै रहे हैं तो होपफुली जिहड़ा लोग इहनूं फॉलो करनगे असीं तां अपील कर सकते हैं कि इहनूं जिहड़ा कोविड की सैकेंड वेव काफ़ी केस वधन लग गए हैगे आ तां आपां अपना ध्यान रखिए अपने करीबियां का ध्यान रखिए ते कोविड दियां गाइडलाइनज़ दा ते मास्क दा ध्यान रखिए। खबर लैने संगरूर तो। संगरूर दे दिड़बा विखे एक रिहायशी मकान नूं अचानक अग लग गई जिस दे नाल घर विचले फर्नीचर अते स्विफ्ट कार दा भारी नुकसान हो गया। पीड़ित परिवार ने अपने रिश्तेदारां नूं ही इस घटना लई जिम्मेवार ठहराया अते पुलिस ने बयानां दे आधार ते अगली कार्रवाई शुरू कर दित्ती है। इस बारे होर की गलबात हुई है आओ सुणदे आं। इह मेरे ताए दा मुंडा ही शेर दा ते मेरी मासी मेरा ताया ते उहदे मुंडे ने उहनां ने लाई है जान बुझ के। शमशेर सिंह शेर, दर्शन कौर, गुरप्यार सिंह उर्फ काला। कोई कुछ नहीं जी, बस दिमागी जिमें भी कह लो भी की होया इहनूं की ना, पहला ऊं तोड़ फोड़ करिए जी उन्हें, उस बाद फिर कुट्टण मारने की कोशिश की भी कुट्ट ही मारीए, उस बाद मैं आपकी जान बचा के पिछे घर उपर की टप गया जी। उस बाद लॉक तोड़ती, कंधा टप गए, उस हिसाब न आपे बड़े ने कितों की बड़े ने बस उसनों दस गया जी। मासी के हाथ च मैं पेट्रोल की बोतल देखी है जी, अपना डीजल की या पेट्रोल की या पीपी देखी है मैं 3-4 लीटर वाली, वो लैके आ रही थी। मैं इधरों उठ के लुके खड़ा थी, उन्होंने दत्ती है भी जाड़ देना कुछ नहीं छड़ना इन्होंने। तो इस संबंध के असी सारी पड़ताल करके हूँ इस उत्ते असी FIR लॉज कर जा रहे हैं। ये गुरप्यार जिहड़ा अपना विक्टिम है जगतार सिंह के बयान के उत्ते असी FIR लॉज कर। गुरप्यार के उत्ते असी जिहड़ा हैगा ये शराब का समगलर है, ये तो पहला भी असं जे है ने FIR रीसेंटली ये FIR हुई है, एक्साइज़ की FIR ही हुई है। ये जी हरियाणे तो शराब लिया के इतने वेचण का आदि है, उस दे विच इहनूं असीं पिछे लगातार अरैसट करते रहे हैं ते इहदे ते कार्रवाई होंदी रही है। खबर लैने संगरूर तो। 21 मार्च नूं आम आदमी पार्टी वालों बागा पुराना विखे रैली की जा रही है। इस बारे गलबात करदे आं पार्टी दे सीनियर नेता हरपाल सिंह चीमा ने दस्या कि यह रैली किसानी संघर्ष नूं होर मजबूत करने लिए की जा रही है, जिस विच कि दिल्ली दे CM अरविंद केजरीवाल भी शामिल होणगे। इस बारे होर की गलबात हुई है आओ सुणदे आं। बागा पुराना पहुंच रहे ने कि महा किसान सम्मेलन हो रहा है, पूरे पंजाब दे लखां ही किसान लखां ही खेत मजदूर उस रैली च पहुंच रहे ने कि ताकि जिहड़ा किसान संघर्ष चल रहा है, जिहड़ा अज 3 काले कानूनों के खिलाफ 3 मौत के ब्रंटां पंजाब का किसान पूरे देश का किसान दिल्ली के बॉर्डर पर बैठा गा, उन्हें होर ताकत किमें मिले, जिहड़ा संघर्ष आ होर तिखा किमें होवे, इस दे लई अरविंद केजरीवाल जी पहुँच रहे हैं ताकि जिहड़ी देश की मोदी सरकार आ उन्हें एक चैलेंज किया जाए। अज तक पूरे देश के जेकर मोदी साहब नूं चैलेंज कर सकिया तो कल्ला अरविंद केजरीवाल आ। तीन बार दिल्ली के अरविंद केजरीवाल जी ने मोदी नूं चित किया गा, 3 बार बुरी तरह हराया गा। लुधियाना विखे सेहत महकमे की टीम वालों लोगों नूं किया जा रहा कोरोना प्रति जागरूक। लुधियाना विच लगातार कोरोना महामारी के मरीजों की गिनती वधदी जा रही है, जिसके मद्देनजर रात का करफ्यू भी लगाया गया, पर इस दे नाल ही सेहत महकमे की टीम वालों लगातार लुधियाना के वख-वख हिस्सों विच जाके लोगों नूं कोरोना प्रति जागरूक किया जा रहा है। इस बारे होर की गलबात हुई है आओ सुनते हैं। मेरा नाम रजिंदर सिंह है जी, मैं सिविल सर्जन लुधियाना तो मास मीडिया विंग असी रीप्रजेंट करते हैं, क्योंकि जिस तरह तुहानूं पता है कि COVID-19 का दौर चल रहा वा तो इहदा सैकंड स्टेज के उत्ते असीं पहुँच चुके हैं। इहदे विच लोकां वल्लों किन्ने क रूल फॉलो किए जा रहे ने उस संबंध में असी शहर के वख-वख हिस्सों के जागरूकता कंपेन चला रहे हैं। इस वास्ते डिप्टी कमिश्नर साहब दियां सानू ते सिविल सर्जन साहब दियां स्टैंडिंग इंस्ट्रक्शन से भी जिते भी भीड़ भाड़ वाले इलाके ने उत्थे जाके तुसी एक अवेयरनैस कंपेन चलाओ, जिते लोगों वालों मास्क का प्रयोग नहीं किया जा रहा, सोशल डिस्टेंसिंग मेनटेन नहीं की जा रही, कोविड के नियमों की उलंघना की जा रही है। उस संबंध में अज असी फिरोजपुर रोड से स्थित वेव मॉल में आए थे। दोस्तों चलता फिलता कोरोना बंब ने, मेरी सरकार को बेनती है कि उन्होंने सख्ती नाल नजिठे जेडे ऐ दे बंदे ने उन्हां दी कोई रायत नहीं करनी चाहिए, मॉलों के उपर पूरी सख्ती करन, जेडे ऐ दे फिर रहे ने उन्हां नूं एक तरह का सख्त तो सख्त सज़ा दी जाए तो कि करोना फैलन तो रोकया जाए। सैकेंड वेव इज़ मोर डेंजरस, आपां सारिया ने मिलजुल के करोना नूं हराउणा, हक हथ सैनिटाइज़ करन, थोड़ा जिहा हथ पैर धोण,
खास तौर पर अज तरह माल आ जां होर भीड़ भड़के वाले थां जिवें बस स्टैंड आ होर उन्हां थावां सारियां ते रेलवे स्टेशन हो गए सिनेमे हॉल आ उन्हां विच इहदा जे रखणा। ए सी अज दीआं मुख खबरां, नवीआं ते ताज़ीआं खबरां लै के जल्द हाजिर होवांगे। तद तक वेखदे रहो A1 पंजाबी टीवी ते मैनूं दिओ इजाज़त। धन्नवाद।